जिंदगी ने मुझे बहुत कुछ सिखाया, मगर एक सबक बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया कि हर लड़ाई लड़ने के काबिल नहीं होती, हर बहस आपकी इज्जत नहीं बढ़ाती और हर शख्स तवज्जो का अहल नहीं होता। जिंदगी से सीखिए कि कब खामोशी इख्तियार करना सबसे ताकतवर फैसला होता है। कुछ चीजों के फैसले वक्त पर छोड़ दें। अपनी तवानाइयां गलत लोगों पर जाया मत करें, क्योंकि कभी कभी खामोशी सबसे बड़ा जवाब होता है।